नमस्कार प्रिय किसान भाइयों। आत्मनिर्भर भारत को 1974 से पूरा करने में लगा है स्वराज। स्वराज लाया है आपके लिए घर बैठे डू इट योरसेल्फ वीडियोस, यानी खुद ब खुद स्वराज हार्वेस्टर में एडजस्टमेंट्स करने के आसान तरीके, जो कि इस वीडियो में और आने वाली कई वीडियोस में सरल तरीके से समझाए गए हैं। इन वीडियोस की मदद से आप घर बैठे स्वराज प्रो कॉम्बाइन हार्वेस्टर 7060 की सर्विस अच्छे से कर पाएंगे। अगर ब्लेड असेंबली में से असामान्य आवाज आ रही है तो क्या करें? ब्लेड बॉल पिन को एडजस्ट करें, वॉबल शाफ्ट को एडजस्ट करें। आइए इस वीडियो में ब्लेड बॉल पिन की कैसे एडजस्टमेंट करनी है उसके बारे में जानते हैं। 19 mm स्पैनर से बॉल पिन के नट को लूज करें। सर्कलैंप सेट को निकालें। 19 mm स्पैनर से ब्लेड आर्म के नट बोल्ट को खोलें। ब्लेड आर्म से बॉल पिन को निकालें। बॉल पिन को सेंटर वाले स्लॉट में एडजस्ट करें। नट बोल्ट को ब्लेड आर्म में डालें और टाइट करें। सर्कलैंप में आर्म बॉल पिन और ब्लेड बॉल को फिट करें और फिर बोल्ट को 19 mm स्पैनर से टाइट करें। हमें उम्मीद है ये जानकारी आपके लिए उपयुक्त रहेगी, और अगर आपको मशीन के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त करनी है तो हमारे फार्म मशीनरी कस्टमर केयर टीम से संपर्क करें। ज्यादा जानकारी प्राप्त करने या सर्विस सपोर्ट के लिए हमें नीचे दिए कस्टमर केयर नंबर पर कॉल करें या स्क्रीन पर दिए गए QR कोड को स्कैन करके महिंद्रा साथी ऐप डाउनलोड करें। हमारे स्वराज अधिकारी आपको सर्विस सपोर्ट देने के लिए हमेशा तत्पर है।